नबी याजीा मन व व वलम आले अल्लासना व मौलाना मोहम्मदन वाल सैदिन व मौलाना मोहम्मदन व साहब सैदिना व मौलाना मोहम्मदन वाज सैदिन व मौलाना मोहम्मदिन वबारक वसम वसल इरशादे इलाही है कि बेशक अल्लाह ताला और उसके फरिश्ते नबी करीम सर दरुद सलाम भेजते हैं इसलिए ईमान वालो तुम भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरुद सलाम के नजराने भेजा करो ये अल्लाह ताला और मलाइका का वजीफ़ा है जिसका ज़िक्र कुरान मजीद में आया है आज का दिन दस मुहर्रम हराम ये महफ़ल बयाद शहदाय करबला हज़रत इमाम आलाम की याद में हर साल की तरह हमेशा की तरह दरबार आलिया चश्तिया निजामिया मलंगिया में निकात पज़ी है ये महफ़ल वो है जिसका आगाज़ वालियों के ताजदार हजूर मलंगी बाबा सरकार ने ख़ुद फरमाया ये वो महफिल है जिसकी सदारत ख्वाजा ख़्वाज़गान हज़रत सदना ख्वाजा मोहम्मद दीन शाह मलंगी बाबा ओलिया ख़ुद सदारत फरमाया करते थे इसकी तारीख़ को सत्तर साल पर मुहित है शहद करबला को नजराना अक़दत पेश करने के लिए और अपना चेक एंड बैलेंस करने के लिए ये दिन जो है ये हमें याद दिलाता है कि अपने जो किरदार का मुहासबा किया जाए मुहासबा कैसे होगा कि चौदह सौ चवालीस हिजरी में दस मुहर्रम को हमने एहद किया कि हम अपने आप को बदलेंगे अपनी ज़िंदगी को चेंज करेंगे हज़रत इमाम हुसैन के नक्श क़दम पर चलेंगे तो 1445 सौ पैंतालीस का आगाज़ हो गया आज दस हराम है मुसलमानों का नया साल कब शुरू होता है हराम से ख़त्म कब होता है हज लहज़ जो है ये इस्लामी सन का आखिरी साल होता है और हिजरी सन हिजरी का और पहला महीना आखिरी महीना लह है पहला महीना मुहर्रम मुहरम है तो आखिरी जो महीना है हज का वो कुर्बानी देता हुआ गुजरा चौदह सौ चवालीस हिजरी तो जो नया साल शुरू हुआ वो भी कुर्बानी का पैगाम देता हुआ ही हमारे सामने आया इसी हकीक़त कोकबाल ने अपने शेर के अंदर बयान किया है कि गरीब वो सादा ओ रंगी है दास् हरम गरीबो सादा हो रंगी है दास्तान हरम नहायत इसकी हुसैन इब्तदा है इस्माइल। ये हरम की दास्तान जो है ये क़ुरबानियों से ही शुरू होती है क़ुरबानियों पर ही अख्तितम होती है इसका आगाज़ जो है हरम क़ाबा का ये कहाँ से हुआ हज़रत सैदना इब्राहीम के साहबजादे हज़रत सैदना इसमाइल आलाम की क़ुरबानी पिछले महीने की है ना जुलहज में तो इस्लामी साल ख़त्म हो गया नया साल शुरू हुआ तो हज़रत इब्राहीम और इस्माइल इसमायल की औलाद में से ही नवासा रसूल जिगर गोशा बतूल हज़रत सैदना इमाम हुसैन आलाम सैदुल शहदा ये जो करबला का वाक़ है ये भी कुर्बानी का दर्ज दे रहा है साल ख़त्म हुआ तो कुर्बानी और किस बात की कुर्बानी अपने नफ्स की कुरबानी इरशाद इलाही लन तनाल राहत तनफिकम तो हिब्बू तुम हरगिज़ अल्लाह की रज़ा हासिल नहीं कर सकते जब तक कि अपनी सबसे प्यारी महबूब चीज़ अल्लाह के रास्ते में कुर्बान ना कर दो अल्लाह की रज़ा हासिल करनी है तो सबसे प्यारी चीज़ कुर्बान करनी पड़ेगी और हमारी सबसे प्यारी चीज़ है हमारा नफ्स जिसने हमें पागल किया हुआ है अपना गुलाम बनाया हुआ है और ज़िंदगी गुज़रती जा रही है हर सांस जो है वो नफ्स और शैतान की पैरवी में गुज़र रहा है उसकी अतात में गुज़र रहा है इसका चेक एंड बैलेंस करना है यजीदियत एक किरदार है, हुसैनियत भी एक किरदार है ये दो सोचों का नाम हुसैनियत क्या है एक सोच है एक किरदार है करैक्टर है और यजीदियत क्या है ये भी एक सोच है और ये दोनों ही जो क़ुतें हैं ये आपके अंदर मौजूद हैं यजीदियत और यह ये आपके अंदर हर वक्त मौजूद है और करबला जो है वह बरपा है ये आपका जो मुल्क वजूद है सर से पैरों तक पाँच छः फुट का डब्बा ये मैदान करबला है इसके अंदर हुसैनियत और यजीदियत दोनों फ़ौजें आपस में खड़ी आमने सामने अब देखना है कि आप हुसैनी हैं कि यजीदी हैं किसका साथ देते हैं एक तरफ नफ्स और शैतान है और एक तरफ रहमान की ताकत है यह हर वक्त आपके अंदर मौजूद है खिचड़ी पकती रहती है कभी रहमानी ख्याल कभी शैतानी ख्याल कभी उसकी मान ली कभी उसकी मान ली दिल की या नमाज पढ़ ली दिल या ना पढ़ी दिल की या एक पढ़ ली दिल की या चार पढ़ ली दिल किया ना पढ़ी और बातें हम करते हैं सैदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की आज के दिन मैदान करबला में कहते हैं जी उन्होंने नमाज़ नहीं छोड़ी क्या कितना मुश्किल वक़्त था और नमाज कायम की करबला के मैदान में हम घर में बैठे हुए आराम से भी नमाज़ के करीब नहीं जाते छः छः घंटे मोबाइलों पे लगे रहते हैं और बातें इमाम की पंज तन पाक की अल बैत कराम की साहबा कराम की और इश्क रसूल में जान भी कबूल है मौत भी कबूल है ये ज़ुबानी कलामी इश्क जो है इससे निकलें प्रैक्टिकली इश्क शुरू करें हकीकता अमला तो फिर बात बनेगी वरना ये दसमोह हर्रम जो है अगले साल फिर आ जाएगी ग्यारह को सारा इश्क ख़त्म यह नहीं सीज़नल मुसलमानी से निकलें ये है ना कि रबी अलावल आ गया तो रसूल पाक से मोहब्बत शुरू होगी बारह दिन की तेरह को ख़त्म तेरह तारीख को तेरह रबी अलवल को नालियों में पड़े होते हैं वसलाम हो का मैंने आँखों से देखे कोई अदब नहीं कोई एहतराम नहीं तूफ़ान बदतमीज़ी है और इसका नाम इश्के रसूल रखा हुआ है गलियों बाजारों में झंडियाँ झंडे स्टिकर बा दूसरे दिन कूड़ों के अंदर पड़े होते हैं तो ये अदब किसने कायम करने हैं हमें जो तरीक़े हमारे असलाफ ने अकाबरीन ने बुज़ुर्गान दीन ने बताए हैं उस पर अमल कब करना है कब्र में जाने से पहले के बाद में पहले करना है लेकिन लग ये रहा है कि इन्होंने बाद में शुरू करना है। तो ये तल हकीक़तें हैं आज का दिन अपना मुहासबा करने का दिन है चेक एंड बैलेंस करने का दिन है सिर्फ़ हलीम खाने का दिन नहीं है देखना है कि हम इमाम के साथ गद्दारी तो नहीं कर रहे हर बंदा अपना अपना चेक एंड बैलेंस करे हम खड़े तो यजीद के साथ हैं और बाहर से कह रहे हैं हुसैन नहीं है हमारी सोचें यजीदी, हमारी फितरत जो है अब ये तलख बातें हैं नफसानियत जो है इससे निकल कहते हैं जी इमाम हुसैन आखिरी वक़्त भी करबला में कुरने पाक पढ़ रहे थे ऐसे ही हैुरानने पाक की तलावत कर रहे थे आप में से कौन कौन कुरान की तिलावत करते हैं हाथ खड़ा करे ना दो हाथ खड़े हो गए ये सौ दो सौ के मजमे के अंदर तो मैं ये आपको तवज्जो दिला रहा हूँ दरस रूहानीत जो है ये जहन और सोच को बदलने का प्रोग्राम है चेंज ऑफ थाट का जहनों को चेंज करना है बेदारी शुरू प्रोग्राम है रस्मी मुसलमानी से निकल कर हकीक मुसलमान बनने की कोशिश करें पूरे के पूरे दिन में दाखिल हो जाओ कुरान मजीद में अल्ला फरमा रहा है क्या फरमाया पूरे के पूरे इस्लाम में दाखिल हो जाओ ज़ाहरी तौर पर नहीं बाहर से नहीं बाहरी नहीं अंदर से भी मुसलमान बनना है और पूरे के पूरे बनना है तो वो ख्वाजा ख्वाजगान हजरत ख्वाजा मोनुलद्दीन चश्ती जमेरी शहनशाह गरीब नवाज़ हमारे सिलसिला चिश्तिया के सरताज उनका कलाम मशहूर ज़माना सदियों से चला आ रहा है मौला हसैन आम की शान में शाह अस्त हुसैन बादशाह हुसैन हुसैन शाह भी हुसैन, बादशाह भी हैं दीन अस्त हुसैन हुसैन दीन भी हैं दीन पनाह अस्त हुसैन दीन की पनाह हैं दीन को पनाह देने वाले भी इमाम हुसैन हैं ये बात किस कदर हसी जो कह गए मोइनुद्दीन कि के दीन की पना हुसैन हैं सरदाद सर दे दिया अल्लाह के रास्ते में सर कुर्बान कर दिया सर दाद सर दे दिया न दाद दस्त न दिया हाथ बैत के लिए दर दस्त यजीद यजीद के हाथ में सर दाद न दाद दस्त दर दस्त यजीद हक्का के बिना लाला अस्त हुसैन हकीकत यह है कि लाइला की बुनियादी हुसैन पाक है इस्लाम जिंदा होता है कत्ले हुसैन असल में मर यजीद है असल में तो वो यजीद की मर्ग और मौत हुई है इस्लाम जिंदा इमाम हुसैन को तो दैमी हयात मिली है जो कयामत ख़त्म नहीं होनी हर वक़्त वो ज़िंदा हैं और करोड़ों इंसानों के मुसलमानों के दिलों के अंदर ज़िंदा हैं यजीद का नाम कोई अच्छे से लेता ही नहीं आज को पूछता भी नहीं वो गुमनाम हो गया वक्ती थी बादशाहत गुज़र गई हुक्मरानी लेकिन हमेशा जो है वो हकूमत किसकी है वो उनकी है जो बादशाह हैं तो ये सिर्फ़ नवासा रसूल नहीं हैं जन्नत के सरदार हैं जन्नत के मालिक व मुख्तार हैं क्या हैं जन्नत के नौजवानों के सरदार मालिक को मुख्तार और इनकी वालदा जन्नत की ख़वात की औरतों की सरदार हैं और इनके वालदे ग्रामी वलियों के इमाम हैं इमामिया हैं मम्बा विलायत हैं शेर ख़ुदा हैं क्या हैं असदुल्ला गालिब अल्लाह के शेर हैं और मानकुन तो मौला फाजा मौला के डिग्री याफ्ता हैं रसूल पाक से ये डिग्री हासिल की है जो किसी साहबी को नहीं हासिल हुई लाखों सहबा में से और अना मदीना तो मदीनातल वाली बाबो हा मैं इल्म का शहर हूँ अली उसका दरवाज़ा है ये डिग्री भी इन्हीं के पास है तो ये ख़ानदान ये घराना ये खानवादा इनके साथ मोहब्बत ये हमारी जो है ईमान की का दार मदार इसके ऊपर है इस्लाम नमाजों का नाम नहीं आज के दिन हराम वो इधर भी नमाजें थी इधर भी नमाजें थी फ़र्क क्या हुआ दो ग्रोह थे ना सामने खड़े उधर भी नमाजें हो रही थी उधर भी नमाजें हो रही थी फ़र्क क्या है अल्लाह नमाजों वालों के साथ नहीं फरमाया इन अल्लाह सबर करने वालों के साथ है उधर सबर नहीं था सिद्फ़ सु नमाजें थीं और बेमोहबत की नमाज़ें थीं इधर की जो नमाज थी उसके साथ सब्र भी था शुक्र भी था रज़ा भी थी सखा भी थी और वफा भी थी तो ये जो है ये कामयाबी का मैार है हमने देखना है अपने आप को कि हम अल्लाह रसूल अहल बैद पंज तन पाक मुर्शद पाक से मुखलस हैं हर बंदा तनहाई में बैठ के गौर वफ़िक्र करे ठंडे दिल के साथ सोचे कि मैं कहाँ खड़ा हूँ मेरी मुरीदी मेरी मुसलमानी सिर्फ़ ज़ुबानी तो नहीं है, हमारी मुसलमानी सिर्फ ज़ुबानी वो प्रैक्टिकल किरदार ही किरदार थे हुसैन पाक की सोच हुसैने सोच रखने वाले हुसैने किरदार रखने वाले ये अलिया एक राम बुजुर्गान दीन हैं